उस बाद नौ दिन हो जाएगी इंच स्टेट फॉरवर्ड ठीक है जो अगला हिस्सा वा गैस वाले चुल्हे तो 10 to 15 minutes तक इन गर्म करना उस तो बाद लैके जाना खराबी को 100 rupees लेना आ हिस्सा खोल के जाएगा तब आ नौ दिन निकलेगी बाहर ठीक है जी। उस तो बाद तेरे सुराख नज़र आ रहे छोटे छोटे पिछले आ छोटे छोटे सुराख नज़र आ रहे उस तो बाद तुम ये नहीं कोई खुलवाना 100 rupees तक ढीला कर दे एंड चूड़ियाँ ना ना खुल जाएगा ए नोजल हैगी है इनू स्टील का किल लेना एक छोटा एक बड़ा स्टील का किल होना चाहिए जो अगली साइड तो जो साफ को साफ हो हल्की हल्की सट मारी जाएगा वो जिम्मे लोहे का बुरादा जहाँ नहीं हूँ काले रंग का डिगना शुरू हो जाएगा काला सजा हरा माल होगा दो चीज़ा साफ करने के बाद हल्का जहाँ मोबलैल लगा चूड़ी से हल्का जहाँ मोबलैल लाना इस नोजल की जी चूड़ी खोलोगे उन हल्का जहाँ लावे उस तो बाद प्रोसीजर आ जाना वहाँ दो चीज़ा साफ करने के बाद ਇਹਦਾ ਪਿਛਲਾ ਹਿੱਸਾ ਨੋਜ਼ਲ ਖੋਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਲਾ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮਾਲ ਗੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਪੇਚਕਸ ਲੈਣਾ ਵਾ ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਾਈਡਾਂ ਮੰਜੇ ਕਰਕੇ ਮਾਰੋਗੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਇਹਦਾ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਨੋਜ਼ਲ ਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਲੈਣਾ ਵਾ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਸੁਰਾਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਲਣਾ ਵਾ ਦੂਸਰੇ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਖਿੱਚ ਦਿਓ ਜੋ ਕਲਕ ਹੋਏਗੀ ਨੋਜ਼ਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਕੱਸਣਾ ਵਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਸਣਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੱਸਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗਰਮ ਕਰ ਲਿਆ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਖੁੱਲੇਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੀ ਪਲਾਸਟਿਕ ਜੰਮ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਰਮ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਖੁੱਲੇਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਕੱਸ ਦਿਓਗੇ ਨਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੱਸਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਕਿਤੇ ਜੰਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਖਾਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਫਿਰ ਹੀਮਾ ਮਾਰ ਦਿਓ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਹੀਟਰ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨੋਜ਼ਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਇਹਨੂੰ ਆਹ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰੇਮ 'ਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਕ ਆਹੀ ਚਲੋ ਨਾ ਆਸਾਨੀ ਹੋਏਗੀ ਰੱਖਣਾ ਆਹ ਤੇਰਾ ਨੱਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹ ਗਰਮ ਗਰਮ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਨੋਜ਼ਲ ਤਾਂ ਤਦ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਗਰਮ ਤੁਸੀਂ ਖੋਲ ਲਈ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਜਰਬਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ ਠੰਡੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਗਰਮ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਵਾ ਲਓ ਆਹ ਸਪਰਿੰਗ ਹੈਗਾ ਜੀ ਚੌੜੀ ਸਾਈਡ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉੱਪਰਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖਣੀ ਦੋ ਦਿਨ ਥੱਲੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖੋਗੇ ਦੋ ਉਂਗਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਰੱਖ ਕੇ ਮਾਰੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਥੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਆ ਜਾਏਗੀ ਚੂੜੀ ਉੱਪਰ ਆ ਮਸ਼ੀਨ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਬੋਰਡ ਹੈਗਾ ਵਾ ਫੁੱਲੀ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਏ ਸੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਚੱਲਦੇ ਹੈਗੇ ਇਨਵਰਟਰ ਜਿਵੇਂ ਚੱਲਦਾ ਇਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਧਾ ਯੂਨਿਟ ਲੈਣਾ 20 minutes ਵਾਸਤੇ ਮਸ਼ੀਨ ਨੇ ਗਰਮ ਹੋਣ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਧਾ ਯੂਨਿਟ ਲੈ ਲੈਣਾ ਬਾਅਦ 'ਚ 400 ਰਹਿਣੀ ਨੇ 7 to 8 minutes ਪੂਰੀ ਦਿਹਾੜ 'ਚ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨੋਜ਼ਲ ਗਰਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ 4 hours ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਠੰਡੇ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਨੱਟ ਨੂੰ ਫੌਰਨ ਢਿੱਲਾ ਕਰਨਾ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਢਿੱਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਭਰਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਨੋਜ਼ਲ ਰਹਿੰਦੇ ਕਰਕੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਸਪਰਿੰਗ ਵਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਹਾਂਜੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਢਿੱਲਾ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਹੈ ਡੰਡਾ ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ 12 days ਬਾਅਦ ਲਾਉਣਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਮੋਬਾਈਲ 3 ਸਾਈਡ ਦਾ ਲਗਾ ਦੇਣਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੋਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤੁਹਾਡਾ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਮੋਬਾਈਲ ਲਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਸੁਰਾਖ ਬਣਿਆ ਨੇ ਇੱਕ ਆਹ ਬਣਿਆ ਇੱਕ ਆਹ ਬਣਿਆ ਦੋ ਕਤਰੇ ਇੱਧਰ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਦੋ ਕਤਰੇ ਇੰਨੇ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਘੁੰਮਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਆਹ ਬੈਰਕ ਲੱਗਾ ਜੀ ਇੱਧਰ ਹੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਹੱਥ 'ਤੇ ਲਗਾ ਕੇ ਵੀ ਜਿੱਥੋਂ ਸੁਰਾਖ ਹੈਗਾ ਵਾ ਕਿਤੇ ਫੇਰ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਜਾਓਗੇ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਆਪੇ ਲੱਗ ਠੀਕ ਆ ਮੋਬਾਈਲ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ 12 days ਬਾਅਦ ਲਾਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਕਰੋਗੇ ਚੱਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਾੜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੱਕ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖਣਾ ਇਸ ਮਸ਼ੀਨ 'ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਗਾ ਹੁਣ ਫਿਰ ਵਰਕ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕੇਬਲ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਸ਼ੂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਿਜਲੀ ਦੀਆਂ ਡਾਈਆਂ ਕੋਈ ਲੀਡਾਂ ਵਗੈਰਾ ਕੋਈ ਸੁੱਚ ਕੁੱਚੀ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਏਸੀ ਮਸ਼ੀਨ 'ਤੇ ਬਣਦੀ ਇਹਦੇ 'ਚ 100 ਦੀ ਆਈਟਮ ਇਸ ਮਸ਼ੀਨ ਤੋਂ ਬਣਦੀ ਆ ਡਾਈਆਂ ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਦੀ ਸੈਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਉਹਦੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਓਗੇ ਨਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਇਹ 4 number ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਬਣ ਜਾਏ ਅਗਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਤਾਂ 3 number ਦੀ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਤਾਂ 2 number ਦੀ ਬਣ ਜਾਏ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੋਡੇ ਦੇਖੇ ਹੋਣੇ ਨਾ ਉਹ 3 number ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ
और जिन्हें सैकेंड हैंड का कलर करवा देता है, जिन्ना भी मटीरियल मिलना वा न्यू मिलना वा, असं सैकेंड हैंड का सेल कर देना बेच के। आती दस्तान ने जो भी तुम एक मशीन में चुकना वा कि डाई का साइज हो गया, समझ लो कि साइज आ गया, हम तुम इन इस उत्ते चुकना वा उस हिसाब के मशीन उत्तर चुकना मिले। जिन्ना इन उत्ते लगोगे पहले इन कस के टायर करोगे, फिर थले का हिस्सा उन्हें उच्चा लै लोगे, जिन्ना जिस हिसाब के एडजस्टमेंट कर देखना कोई आया तो नहीं आया पता कोई आया। यदि मेन सफाई है 12 दिन बाद होनी है, नहीं तो 2 दिन के बाद होनी होनी है, हर ताकि 12 दिन बाद की प्रैक्टिस है हम उस बाद हो गए। डाई लगी है नोजल तो डाई का फर्क हवा का सुराग थले होना चाहिए, हवा गुजरन का सुराग समझ रहे थे, यानी कि आज देखो मैं जोर ला रहे ये सुराग इन्ना पंचिंग ना होना चाहिए, अगर तुम जोड़ के रखोगे उन्हें तो माल ही सही पढ़ाया जाएगा, अगर बहुता फासला रखोगे तो सैडा का मार बार डिगन आता जाएगा, ज्यादा पढ़ाई घट होगी सैडा तो ज्यादा आ गया, हवा का सिर्फ सुराग रखना वा घरास होना आ हैगी एडजस्टमेंट। जो भी तुम कोई डाइस नवी लेंदे आ डाई हो रहा डाई का हो इन सिर्फ सुराखा का थोड़ा फर्क होगा, यानी कि एक सुराख इतने बजे थोड़े किले अगले थोड़े इधर बजन गए थोड़े किधर बजन गए, कहीं आसान एडजस्टमेंट करनी है जो कढ़ाई अंदर लगानी है इतने तुम पता चल जाएगा नोजल के थले आ गई है, इस बटन पिछे करना वा नट उ करना पिछे करना अपने हिसाब से सैटिंग करके एक दफा माल भर के चेक करना माल भरया जा रहा है और एडजस्टमेंट उसे टाइट करना। जो भी तुम 12 दिन बाद सफाई करनी है 2 घंटे ढे मिट्टी का तेल लेना 1/2 लीटर एक दादा का बुरश ना रखना अपनी, जो भी तुम डाई में जंग पै जाता वा जो मौसम ठंडा होता ना तो जंग पै जाता बुरश के नाम साफ करना वा मिट्टी का तेल देना अच्छे तरीके से कपड़े के कोशिश करो तो 15 मिनट धो के रख देना, उस 15 मिनट तो बाद लैमन मैक्स साबन नहीं लेना चाकी करके धोना वा कपड़े का फिर कोशिश करना फिर 15 मिनट धुप च रखने के बाद इस्तेमाल करोगे, अगर तुम मिट्टी का तेल ला के धुप ला लेंगे जी कपड़े का साफ कर देंगे जो तो साफ नहीं होना तुम कम से कम 10-15 लीटर बनाओगे मैरिया कुछ हल्दिया बन गई जिन्नी मर्जी सफाई कर लो साबन अच्छी तरह धो के धुप कुछ कर लोगे ना ये एक्यूरेट माल बने उसी बुरश के नाल इन जंग पै जाता जी मशीन ठीक है इन बुरश के नाल चंगी तरह मिट्टी का तेल मार देना 5-10 मिनट छड़ देना बाद गंदे के कपड़े के साफ कर देना तो 12-15 दिन कोई भी जंग हो नहीं पे असं फिर आज जी नवी मशीन असं बना रहे ना असं इतने भी नैकल लगा रहे हैं इतने भी नैकल लगा रहे इतने भी लगा रहे हैं, यानी कि लोहे का जिन्ना भी हिस्सा बचता ना सू नैकल लगा रहे हैं ताकि उन्हें जंग घट तो घट पाए वो मशीन तैयार हो शुरू हो गई। हूँ इस तुम अगे जो प्रोसीजर शुरू होंगे वा तो कौन आता कोई आ रहा नेड़े देने करंट लगे करंट का तार नाम निशान गैस वाली मशीन तुम लगा के दे सकते हैं मुकम्मल खर्चा भी हर चीज़ उही है गैस से तुम्हारे को टेंपरेचर मेनटेन नहीं होना वो प्रोफेसनल कारीगर उन्होंने काम कर सकता वा मैं चलावगा तो सिर्फ मैं चला सकता उसी स्टार्ट के रिद बनना वा स्पीड बननी है काम करने इन्हें आटोमैटिक बोर्ड सिर्फ 4-20 मिनट गर्म करना वा उस तो बाद टेंपरेचर 2 जो करोगे उदो USB साइड बनी जाएगी जिम्मे मर्जी बनाई जाएगी चिट्टी चिट्टी कर जाएगा एक तो एक करेगा तो अस आह साइड बनाएगा इन्हें समाल घट लगता उन्हें ज्यादा लगता इनका पूरा तरीके का तुम आना मैं दसीगा मतलब कि इन ठीक करना मेन मसला वा इस मशीन का है कि सफाई का लोग परेशान होते हैं चीज़ा पूरी चुप के उन्होंने पता नहीं चलता मेरे को बहुत बंदे रबते जिन्हें बड़िया मशीन तो उन्होंने लिया उन्होंने नोजल का पता साफ करने का कोई तरीकेकार नहीं है मशीन का कोई कमाल नहीं है इनका कमाल है सिर्फ चलाने पर डिपेंड करता है, अगर तुम इस चीज़ की नॉलेज हैगी है तो तुम जलील नहीं होवोगे अगर तुम इनकी नॉलेज नहीं हैगी तो तुम खज्जल हो जाओगे। अकीर भाई बाहर फोन है
अगर तुम माण बनाते जिम्मे वीडियो तो देखिए मैंने सेल करना चाहते जो नॉन स्पोज जिनी मर्जी देख जाओ तेरे मुल्तान चेहरे मुल्तान शहर से लिखवा देने का एक चीज़ का ख्याल रखो कि मैं तुझे चीज़ देनी है पांच रुपये मुनाफे के नाम अगर मुल्तान जाएगी उस तो बाद उन्हें होलसेलर में बेचनी है कि पांच रुपये रख देंगे पांच रुपये फिर उस होलसेलर ने अगर रख के रेगुलर दुकानदार को देनी वो केवल तीन हाथ कमीशन के नाम रखने मैं चाहना वो कि तीन हाथ विकनी पी और तीन हाथ तुम क्यों नहीं कमाना चाहते मेरा सवाल मैं कोई इतराज नहीं मैं चाहना वो कि बिजनेस अगर मेहनत कर रहे हो सुबह 9 बजे लगते काम करना रात में तो मर्जी तो कहो कि तुम एंड पैदल को सुबह तो सर सूर्य के टाइम से हाथ खुलने तो अगर मेहनत कर रहे तो हक आप हराम नहीं कमा रहे मैं तुम दस रहा कि ना मैं तुम्हें यह दसदा पाया वा तुम कोई एक्सट्रा को पार्ट मैं तुम दस रहा कि तीन हफ्ते ऑलरेडी विकती पी है तो तुम चलो तीन हफ्ते दो हफ्ते कमीशन ले सकते मैं गल धरना करनी है एकूरे जो ना तुम मैं कुछ चल तारा दहाड़ा मैं तुम्हें क्या 500-600 पीस बनना वा केबल का मैं इस बहुत ही अपने ज्यादा कर रही है एक दिन तू 700 बना लेगा तेरा जिसम उस दिन काम करना छकना शुरू कर दे एक टाइम रख एंड केबल का कोई भी अगर केबल का रोल है ना 650 रुपये का जरा इस पैकेज के रोल है 650 रुपये का जो उस तो बाद परचेज करोगे उही रोल तुम 680 रुपये का मिलना और पैकेज 650 रुपये आ केबल की टोटल कास्ट हैगी है 684 पैसे के केबल बननी है सिर्फ केबल जैकों को मंगा 2 रुपये 10 पैसे का आ जैक है जो 2 रुपये 10 पैसे का जैक आ जाए 6 रुपये बल्कि 7 रुपये के नाल 4 रुपये ला लो किन्ने पैसे हो गए 2 रुपये दाने के हो गए 50 रुपये बिजली का खर्चा हो गया 13-13.50 पैसे ₹50 हो गए उस तो बाद 2.5 रुपये की केबल की जी बंद ने टाके लाने कि 17 रुपये हर चीज मौजूद होगी 17 रुपये की मोल्डिंग का 2 रुपये भी है 50 पैसे बिजली का भी पा रहे जो 500 पीस केबल का बनाना वा 1000 रुपये की दिहाड़ी तुम उदो ला रही तेन बना इस तो बाद जो हम 22 रुपये जाएगा होलसेल पर जिम्मे 17 रुपये रेट निकले 22 रुपये हंस के जिस बंद ने लैना तुम्हें कहना भाई 2 दे दौ 4 दे दौ 5 दे दौ उन्हें मुनाफा तो 5 रुपये तरह डिपेंड करता क्योंकि एक दिन 500-600 पीस बनना अगर उन्हें तेरे को 5000 पीस मंगे तो तेरे को 10 दिन तैयार होना जोड़ा भी मार्केट का विजन बनाना वा वो तुम अपने हिसाब के बनाना वा कि मुनाफा मैं लैंना वा इन्हें जो मुल्तान सिटी के अगर वर्क करते जो सिंगल जाके तेरे को रेगुलर दुकान से केबल देते जो उस बंद ने तेरे को कही चार्जर की भी डिमांड करेगा बैटरी भी मंगेगा एसेसरीज बिजनेस तो तुम 2 बिजनेस कर सकते जो बड़े आसानी है एक की मार्केट तुम ऑलरेडी बना चुके होने दूसरे जो कस्टमर भी उही रहने दुकाना भी उही रहने तुम अपने जिम्मे मर्जी बिजनेस बढ़ा सकते जी जी इनवैसमेंट आ पहले सिर्फ जी तुम पैकेज दसिया उही होनी है उस तो अलावा इनवैसमेंट होनी है इन्हें कमाना वा इन्हू ही बधाना वा इन्हें होर पैसे नहीं पाने कि आटोमैटिक मशीन सोचेगा लानी है कोई नहीं लानी अगर दूजी भी लानी है तो मैनुअल ही लानी जो तू आटो लानी है और केबल कम अज कम 80-90 रुपये की तैयार करनी है आटो मशीन पर फिर तेरा खर्चा पूरा होगा केबल मगर 20-30 रुपये पर पीस बचना चाहिए उन्हें तीन मोटर लगी होंगी आटोमैटिक मशीन के उन्हें सिर्फ करना है कि तू हाथ में पंच कर दिता उन्हें मशीन का चलना दाना तू हाथ में पा लिया उन्हें भी दाना हाथ पाना बंद कर रहे हैं हाथ नहीं बंद होना सिर्फ उन्हें पंच सिर्फ अच्छा मैनुअल करना यानी कि डर समझ लगी छोटे भाई आ जाओ बच्चा दस रहा उस तो बाद सारे को खुलवानी है सर जी इस बाद अगली गल शुरू होनी चल भी चल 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 छोटे भाई फोन कर Thank you.
ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਛਾ ਗਏ ਜੀ, ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਛਾ ਗਏ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਾਦਰਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਮੁੰਡੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲੂਕ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਗੂਗਾ ਪਾਵਾਂਗੇ।